नमस्कार दोस्तों, मेडिसिन रिव्यूज़ में आपका स्वागत है। पेश कर रहा हूँ टोरेक्स कफ सायरप का रिव्यू। दोस्तों, टोरेक्स कफ सायरप खांसी के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इसे बनाया है टोर्क्यू कंपनी ने, एक टोर्क्यू फार्मास्यूटिकल प्राइवेट लिमिटेड। इसकी 60 ml की प्राइस है सिर्फ 45 रुपीज़। चलिए दोस्तों, देखते हैं कैसा है टोरेक्स कफ सायरप। खांसी को अलविदा कहे। कांच की बोतल नहीं है तो ब्रेकेबल नहीं है। ये काफ़ी अफोर्डेबल है। अभी खांसी में सबसे पहले आता है ड्राई कफ, वुफिंग कफ, स्मोकर्स कफ, क्रोनिक कफ, पोस्ट सर्जिकल कफ। इन 5 कफ को ये ट्रीट करता है क्योंकि इसका बढ़िया कॉम्बिनेशन है डायफेनहाइड्रामाइन, टर्फेनहाइड्रेट, अमोनियम क्लोराइड, सोडियम साइट्रेट। ये मेंथॉल बेस में बनाया है। दोस्तों, डायफेनहाइड्रामाइन एक एंटीहिस्टामाइन है। ये नसल कंजेशन को ठीक करता है और पोस्ट नसल ड्रिफ्ट करता है। अमोनियम क्लोराइड एक एक्सपेक्टोरेंट है। टर्पिन भी एक एक्सपेक्टोरेंट है जो कफ को एक्सपेल करता है। जो प्रोडक्टिव कफ होता है उसको एक्सपेल करता है। और जो सोडियम साइट्रेट है एक म्यूकोलाइटिक है। ये म्यूकोस जो होता है, जो कफ रहता है, उसको ब्रेक करता है। और मेंथॉल ये सेंसेशन देता है कूलिंग का। दोस्तों, सभी कफ सायरप जैसे इसका भी साइड इफेक्ट्स है, जैसे कि डिजीनेस, ड्राउजीनेस, हेडेक, लॉस ऑफ एपेटाइट, कॉन्स्टिपेशन, नौसिया और एंग्जाइटी। ये काफ़ी माइनर है। होता है ऐसा कभी नहीं। अगर डिज़ायर अमाउंट में लिया, जो डोसेज में रिकमेंड किया वो उसके तरीके से लिया, तो कुछ भी दिक्कत नहीं आती। इसका डोज है 5 ml 3 बार, बड़ों में 10 ml 2 बार। दोस्तों, प्रिकॉशन में यही कहूँगा कि ये प्रिस्क्रिप्शन के बिना ना खरीदे। इसके लिए प्रिस्क्रिप्शन ज़रूरी है। दोस्तों, इसे इस्तेमाल करने से पहले शेक वेल बिफोर यूज। दोस्तों, ये रहा रिव्यू ऑफ टोरेक्स कफ सायरप। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगता है तो आप इसे ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।